वेलकम टू पाकिस्तानी बजट गेमर। मुझे पता है कि झंडे में चांस तारा मिसिंग है, बस आज के लिए माजरत। एक साहब ने मुझसे 5 लाख रुपए के पीसी बिल्ड के स्पेसिफिकेशन पूछे तो मैं बड़ा हैरान हुआ सबसे पहले। फिर मैंने अपने चैनल का नाम देखा, दी पाकिस्तानी बजट गेमर। बजट में रहना था तो मैंने उन्हें एक कोटड़ू 4 GB रैम के साथ और एक 9800 GT ग्राफिक कार्ड का बता दिया। ये मेरी तरफ से एक मजाक था, जो कि मुझे बाद में लगा ये बहुत बुरा मजाक था, इसलिए उसके लिए सॉरी। तो उन्हें इस सॉरी पर मैं एक पीसी बिल्ड की वीडियो देना चाहता हूँ कि अगर उन्होंने एक 5.5 लाख का पीसी बिल्ड करना है तो उस पीसी की क्या स्पेसिफिकेशन होनी चाहिए। तो चलिए पीसी बिल्ड शुरू करते हैं। पीसी बिल्ड शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि हमारे चैनल का नाम है दी पाकिस्तानी बजट गेमर, तो इस बजट को हटा के आपने कर देना है दी पाकिस्तानी रिच गेमर, क्योंकि जो कंपोनेंट्स मैं इस पीसी बिल्ड के लिए दिखाने वाला हूँ वो बिल्कुल भी बजट सेगमेंट के नहीं है। मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि हर एक पार्ट की प्राइस हमारे लिए एक पीसी बिल्ड की वीडियो बना सकता है। अब सबसे पहले जो हम इस पीसी बिल्ड के लिए प्रोसेसर लेंगे वो है Core i9। और हमने लेना है i9 9900K। इस वक्त का ये सबसे बेस्ट CPU है। राइजन आया था, राइजन ने कहा भाई हमने बहुत अच्छा प्रोसेसर बनाया, राइजन 9 3900X पता नहीं क्या डबल परफॉर्मेंस दे दिया, आधी प्राइस में दिया हमने ये वो। लेकिन अगर हम पाकिस्तान में इसी CPU को देखते हैं तो इस CPU की प्राइस ज़्यादा है, जबकि परफॉर्मेंस इसकी i9 के मुकाबले में ही आ जाती है। 1 साल का डिफरेंस है इन दोनों की रिलीज डेट में, लेकिन i9 जो है कम रैम पर भी आपको एक फुल परफॉर्मेंस देता है, जबकि राइजन 9 के लिए आपको ज़्यादा मेगाहर्ट्ज़ की रैम लेनी पड़ेगी फुल परफॉर्मेंस के लिए। i9 इज़ द बेस्ट क्योंकि ये अच्छी प्राइस में हमें अच्छी स्पेसिफिकेशन भी दे रहा है आज के वाले से ही। 12 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी, 8 कोर 12 थ्रेड्स, सब कुछ इसमें बेहतरीन है। सिंगल कोर परफॉर्मेंस बेहतरीन। अच्छा, इसके बाद अब बात करते हैं हम मदरबोर्ड के वाले से, क्योंकि i9 है इसने बहुत ज़्यादा हीटअप होना है, क्योंकि i9 है इस प्रोसेसर की पावर बहुत ज़्यादा है। अगर हम इसको एक नॉर्मल मदरबोर्ड के साथ लगाते हैं तो ये ज़्यादा मदरबोर्ड को हीटअप करता है। तो हमने इस पीसी बिल्ड के लिए जो मदरबोर्ड ले रहा है वो है Asus का Maxus 11 Hero Wi-Fi। अब इस मदरबोर्ड की खास बात क्या है कि इसके हीट सिंक्स हैं जो कि इस CPU की पावर को कंट्रोल भी कर लेंगे और मदरबोर्ड को ज़्यादा हीटअप भी नहीं होने देंगे। इसके हीट सिंक्स के अंदर RGB लाइट है जो कि आप कंट्रोल कर सकते हैं सॉफ्टवेयर के ज़रिए। इसके बाद जो बात करते हैं हम 3 PCI Express 16X की हैं, जो कि यानी कि हर PCI Express हमें इक्वल ही परफॉर्मेंस देगी। अब इसके बाद अगर हम बात करते हैं मदरबोर्ड की प्राइसिंग की, तो ये मदरबोर्ड हमें आराम से पाकिस्तान के अंदर 45,000 रुपये में मिल जाएगा। 45,000 इस मदरबोर्ड के लिए एक अच्छी प्राइस है। 45,000 का ये मदरबोर्ड हमें न्यू कंडीशन में ही मिलेगा, और जो भी हम इस पीसी बिल्ड के लिए कंपोनेंट्स लेंगे वो न्यू ही होंगे, क्योंकि 5.5 लाख एक बहुत अच्छा बजट है और इस बजट में हम हर पार्ट न्यू खरीद सकते हैं। मदरबोर्ड के बाद हम बात करते हैं रैम्स की। रैम्स हमने 32 मेगाहर्ट्ज़ की इस्तेमाल करनी है। 3200 मेगाहर्ट्ज़ की हमने रैम इस्तेमाल की है। रैम जो है XPG की रैम है हमारे पास। 16 गीगाबाइट्स ऑफ रैम हमें पाकिस्तान में जो अवेलेबल होगी वो 15 to 20K के अराउंड हमें ये रैम की प्राइस देखने को मिल जाएगी। XPG की ये रैम है, इसके अंदर RGB लाइट्स है। RGB लाइट्स आर अमेजिंग। इसके अलावा जो शैतान की आंख हमें नज़र आ रही है। जो कंपोनेंट्स हमने इस पीसी बिल्ड के लिए हैं, मैंने कोशिश की है ये सारे के सारे कंपोनेंट्स पाकिस्तान में अवेलेबल हों, ऑनलाइन या फिर लोकल। इसके बाद हमने बात करनी है प्रोसेसर के हीट सिंक्स के हवाले से, क्योंकि i9 9900 के बहुत ज़्यादा हीटअप होता है और इसके साथ हमें बिल्डर में कोई हीट सिंक देखने को नहीं मिलता, हमें सिर्फ प्रोसेसर ही मिलता है। प्रोसेसर की कीमत भी अराउंड 80 की है। जो हमने कूलर लिया यहाँ पर मैंने कूलर मास्टर की तरफ से ML360R। ML360R एक बेहतरीन कूलर है, ट्रिपल फैन कूलर, बेहतरीन कूलर। इसकी अगर आप बात करते हैं प्राइसिंग की तो हमें 15K के अराउंड ये आराम से मिल जाएगा और इतने में ही ये ख़रीदना चाहिए। ऑनलाइन में अगर हम ऑनलाइन देखते हैं तो ऑनलाइन हमें प्राइसिंग ज़्यादा ही मिलती है, जो कि आप देख सकते हैं। कूलर मास्टर एक बेहतरीन ब्रांड है। ये कूलर लिक्विड कूलर है, यानी कि इसमें कूलिंग लिक्विड होगा और ये RGB फैंस इसमें लगे हुए हैं, यानी कि इसकी लाइटिंग कहाँ लगी हुई है हमें पता ही नहीं चलता। इसके बाद हम बात करते हैं केसिंग की, क्योंकि हम एक बहुत अच्छा पीसी बिल्ड करने वाले हैं तो इसके लिए केसिंग भी बहुत ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए। तो इस पीसी बिल्ड के लिए जो मैंने केसिंग ली है वो आपके सामने है। अगर इस केसिंग की तारीफ़ की जाए तो द इंडियन बजट गेमर के पास इस वक्त जो पर्सनल यूज़ का पीसी है उन्होंने यही केसिंग इस्तेमाल की हुई है। केसिंग एक अच्छी रेंज की अच्छी केसिंग है, क्योंकि i9 हमने बिल्ड करना है, हीटअप भी बहुत ज़्यादा होगा। इसके लिए एक बहुत प्यारी केसिंग भी हमें चाहिए जो कि हमारे सामने है। अगर इस केसिंग की हम पाकिस्तान में प्राइस की बात करते हैं तो पाकिस्तान में हमारे पास इसकी प्राइस कुछ यूँ नज़र आ रही है हमें, यानी कि हमें ये 20K तक की आराम से ये केसिंग भी इजीली अवेलेबल हो जाएगी। इसके बाद हम बात करने वाले हैं स्टोरेज के वाले से। इस पीसी बिल्ड के लिए जो हम स्टोरेज लेने वाले हैं वो भी अल्टीमेट ही होगी, क्योंकि ये एक अल्टीमेट पीसी बिल्ड है। इसके लिए हम SSD यूज़ नहीं करने वाले, इसके लिए हम यूज़ करेंगे M2। अब सैमसंग की EVO 970 एक बेहतरीन M2 रहेगी इसके लिए। इसकी प्राइसिंग की बात करते हैं तो हमने 500 GB की M2 लेनी है। इसकी प्राइसिंग होगी अराउंड 50K। अगर हम देखते हैं 1 TB की तो उसकी प्राइसिंग चली जाती है डबल में, और ये
हमें वारे नहीं आएगा। इसलिए 500 GB की M2 एक बेहतरीन स्टोरेज डिवाइस भी रहेगी, क्योंकि ये इस पीसी को बिल्कुल स्पीड अप रखने के लिए, इस पीसी की पावर को बिल्कुल अच्छा कंज्यूम करने के लिए एक M2 बहुत ज़रूरी हो जाती है। 500 GB की M2 तो हमने ले ली। इसके बाद जो चीज़ हमें रिक्वायर होगी, अल्टीमेट पीसी है। इसमें आप गेमिंग करना चाहें, इसमें आप ऑफिस वर्क करना चाहें, इसमें आप किसी भी तरह का सर्वर बेस काम करना चाहें, कुछ भी आप कर सकते हैं। अब के मैं आपको एक सजेस्ट करूंगा कि एक 2 TB की हार्ड ड्राइव भी ले ली जाए। 2 TB की हार्ड ड्राइव मैं पिछले दिनों अपने पर्सनली यूज़ के लिए भी बाय करना चाहता था। सेकेंड हैंड हमें ये 5000 रुपये की ईजिली मिल जाती है। इसके अलावा अगर हम न्यू की बात करते हैं तो 7K से 8K यानी कि 7000 से 8000 के दरमियान 2 TB की हार्ड ड्राइव आसानी से मिल जाती है। 2 TB की हार्ड ड्राइव हमने लेनी है तो सीगेट एक अच्छी कंपनी है, सीगेट की बारकोडा हमें मिल जाती है। इसके बाद हम बात करते हैं इस पीसी के सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट की। इस पीसी का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट जो होने वाला है वो होने वाला है इस पीसी का GPU। इस पीसी में हम कौन सा ग्राफिक कार्ड इस्तेमाल करने वाले हैं? इस पीसी में जो हम ग्राफिक कार्ड इस्तेमाल करने वाले हैं वो होगा, ग्राफिक कार्ड होने वाला है वो भी हम अल्टीमेट ही लेंगे। अब मैं आपको कंपनी सजेस्ट नहीं कर सकता कि आप इस कंपनी का ही GPU लें, क्योंकि ये GPU हमें हर कंपनी में ही मिलता है। हमें GPU का मेन देखना होता है चिपसेट हमने देखना होता है। चिपसेट हमें हर कंपनी में सेम ही मिलता है। तो जो इस पीसी बिल्ड के लिए GPU होगा, इस पीसी बिल्ड के लिए जो GPU हमने लेना है वो होगा RTX 2080 सुपर। RTX 2080 सुपर इस वक्त का सबसे सुपर ग्राफिक कार्ड है। इसकी प्राइसिंग की बात कर लें तो हमें ये GPU इजीली 1 to 5K यानी कि 1,25,000 से 1,30,000 के अराउंड मिल जाता है। प्राइसिंग ज़्यादा है इसकी, लेकिन इस ग्राफिक कार्ड की जो ख़ास बात है कि ये हर तरह से एक बेहतरीन ग्राफिक कार्ड है। 8 GB का ये ग्राफिक कार्ड है, DDR6 में होता है ये। अगर हम टोटल बजट भी करते हैं तो ये कहीं जाके हमें 3 लाख का बन जाता है ये कंप्यूटर। तो हमने बजट लेके जाना है 5 लाख तक। तो हम इस पीसी में SLI करने लगे हैं। SLI क्या होता है? हमने ये ग्राफिक कार्ड 2 इस्तेमाल करने। इस सारे कंप्यूटर के बर्डन को हैंडल करने के लिए जो हमें पावर सप्लाई रिक्वायर होगी उसको भी हमें देखना होगा। तो मेरे ख्याल से इस सारे कंप्यूटर के लोड को हैंडल करने के लिए जो हमें PSU चाहिए होगी वो अभी हमने एक अच्छी PSU लेनी है। तो उसके लिए भी मैं एक अल्टीमेट PSU ही आपको रेकमेंड करूँगा। तो यहाँ पर मैं आपको रेकमेंड करने वाला हूँ कोर्सर की तरफ से आने वाली AX 1200i। 1200 वाट की पावर सप्लाई है। ये सारे कंप्यूटर के लोड को अच्छी तरह हैंडल कर लेगी। इस पावर सप्लाई की प्राइसिंग है, इस पावर सप्लाई की प्राइसिंग होगी तकरीबन 25 से 30,000 के दरमियान। अगर आपको यानी कि AX 1500i, AX 1600i इस तरह की पावर सप्लाईज मिल रही है 30 to 35K के अराउंड, तो आप उन्हीं को ही प्रेफर करें। अब मैं आपको इस पूरे कंप्यूटर की प्राइस दोबारा से रिवाइज करवा देता हूँ। प्रोसेसर i9-9900 के अराउंड 80K। मदरबोर्ड असूस का Maxus 11 हीरो वाईफाई। CPU कूलर हमारे पास है कूलर मास्टर का ML360R। जो हमने केसिंग ली है 710i, इसकी प्राइसिंग होगी तकरीबन 20,000 रुपये। अब इसके बाद हम बात करते हैं M2 की प्राइसिंग की। M2 की प्राइस होगी तकरीबन 15,000। 2 TB की हार्ड ड्राइव 9K। ग्राफिक कार्ड है RTX 2080 सुपर। RTX 2080 सिंगल की प्राइस है 1,25,000 रुपये, यानी कि 2 हमने RTX SLI करना है हमने यहाँ पे, तो यहाँ पर डबल प्राइस हो जाएगी। तो यानी कि 2.5 लाख रुपए के हम ग्राफिक कार्ड इसमें इस्तेमाल करने वाले हैं। अगर आप ग्राफिक कार्ड सिंगल रखते हैं यानी कि SLI नहीं करते, एक ग्राफिक कार्ड खरीदते हैं, तब भी बहुत अच्छा पीसी बिल्ड ही है ये। रैम्स की बात करने वाले हैं। रैम्स हमारे पास XPG की हैं। इसकी प्राइसिंग है हमारे पास अराउंड 15K to 18K। अब हमारे पास टोटल जो बजट हो जाता है वो 5 लाख के करीब बनता है, लेकिन हमने 5.5 लाख का पीसी बिल्ड करना है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा एक 4K LED बाय करें। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके बाद मैं बात करने वाला हूँ, मेरे FSC पार्ट 2 के पेपर है, इसलिए मैं अब ज़्यादा एक्टिव नहीं रह पाऊँगा।